औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको आज बताऊंगा कि एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर कैसे डाउनलोड किया जाता है, कैसे इंस्टॉल किया जाता है और उसका इस्तेमाल कैसे वो स्क्रीन रिकॉर्ड करता है। कोई भी गेम की वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। सबसे पहले आप मोबाइल का पैटर्न खोलते हैं। पैटर्न खुल गया, पैटर्न के बाद आप जाएंगे मोबाइल डेटा ऑन करेंगे। मोबाइल डेटा ऑन करने के बाद आप जाएंगे प्ले स्टोर में। ये प्ले स्टोर पड़ा हुआ है। प्ले स्टोर में आप लिखेंगे एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर। ऐसे आपने ये डाउनलोड इंस्टॉल करना पड़ेगा। मुझे मोबाइल में ऑप्शन डायरेक्ट ओपन का इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने डाउनलोड किया हुआ है। चलो इसको डायरेक्ट ओपन करते हैं। ओपन करें आप इस ये प्लस वाले ऑप्शन को क्लिक करके स्टार्ट नाउ करेंगे। स्टार्ट नाउ करेंगे तो वो स्टार्ट हो जाएगा आपका। स्टार्ट होने के बाद इधर से आप करके इसको क्लिक कर देंगे इस वाले ऑप्शन को, तो आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो शुरू हो जाएगी। इसको किसी भी गेम की, किसी भी ये सबसे सर्फ गेम के रिकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। फ्राडो ड्रिफ्टिंग, ऐसे आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाएगी। किसी भी चीज़ की, किसी वीडियो की, किसी को ड्रामे की, पिक्चर की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं आप, रख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इसको भेज सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं आप। ठीक हो गया। आज ये अक्सर अब ऐप जब चलता नहीं है तो आप इसके तरी जाके इधर मांगता है अपडेट का ऑप्शन, आपने इसको अपडेट करना है। ठीक हो गया। आज की हमारी थी ये वीडियो। इंशाल्लाह ऐसी एक और वीडियो लेकर आपके सामने आऊँगा। अल्लाह हाफिज़।